हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने वाला हूँ कि कैसे आप अपने Vivo X90 एंड्रॉइड मोबाइल फ़ोन में अगर आपके स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम आ रही है तो आप इस प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व कर सकते हैं। आज की इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपको ना कुछ कन्फर्मेशन आपको कर लेनी है, ठीक है। देखिए अगर आपके मोबाइल फ़ोन में जो ब्लूटूथ होता है वो ब्लूटूथ अगर आपका किसी दूसरे डिवाइस के साथ कनेक्टेड होगा ना तो आपके स्पीकर में से साउंड की आवाज़ नहीं आएगी, ठीक है। तो दोस्तों, आपको ब्लूटूथ अगर कनेक्टेड है तो आज से आपको बंद कर देना है ब्लूटूथ को, और ये भी चेक करना है कि आपके मोबाइल फ़ोन का साइलेंट मोड पे कहीं एक्टिवेट तो नहीं है। आपका मोबाइल फ़ोन साइलेंट मोड पे होगा तो भी आपके मोबाइल फ़ोन के स्पीकर में से साउंड की आवाज़ नहीं आएगी, ठीक है। इसे बंद कर देना है। और ये भी देखना है कि आपके मोबाइल फ़ोन का जो एयरप्लेन मोड है कहीं आपका ये चालू तो नहीं है। एयरप्लेन मोड चालू रहता है तो स्पीकर में से साउंड की आवाज़ नहीं आती है, ठीक है ना। ये भी ध्यान रखना है। अब दोस्तों, ये भी एक चीज़ चेक करनी है कि आपके मोबाइल फ़ोन में ये जो डू नॉट डिस्टर्ब की सेटिंग होती है, इसे चेक करना है ये चालू तो नहीं है। ये अगर चालू है डू नॉट डिस्टर्ब की सेटिंग तो ये भी बंद कर देनी है। ये आपको डू नॉट डिस्टर्ब की सेटिंग अगर स्टेटस बार में नहीं मिलती है तो आपको करना क्या है, मोबाइल फ़ोन का आपको सेटिंग पेज ओपन करना है। इसके अंदर आपको नीचे की साइड ये साउंड एंड वाइब्रेशन का ऑप्शन टैप करना है। इसके अंदर आपको नीचे की साइड ये डू नॉट डिस्टर्ब की सेटिंग मिलती है, इसे टैप करना है। इसके अंदर आपको डू नॉट डिस्टर्ब के ऑप्शन के सामने वाला बटन अगर आपका चालू है तो इसे बंद कर देना है, ब्लैक कलर में बंद रहना चाहिए। तो ये मैंने डू नॉट डिस्टर्ब सेटिंग को बंद करने के 2 तरीके भी बता दिए, ठीक है। अब दोस्तों, इसके बाद आपको अगला प्रोसेस करना क्या है। देखिए, अगर आपके स्पीकर में से साउंड की प्रॉब्लम नहीं आती है तो आपको अपने फ़ोन को सबसे पहले तो रीस्टार्ट कर लेना है, ठीक है। रीस्टार्ट करने के लिए आपको मोबाइल फ़ोन के साइड में जो पावर बटन है इसे आपको उंगली से दबा के रखना है। तो आपकी स्क्रीन के सामने ना एक पेज ओपन होगा इस तरीके का। इसमें आपको रीस्टार्ट का ये ऑप्शन मिल जाएगा। रीस्टार्ट पे आपको टैप करना है। इससे क्या होगा, आपका मोबाइल फ़ोन जो है ऑटोमेटिक स्विच ऑफ हो जाएगा, फिर इसके थोड़ी देर बाद ऑटोमेटिक स्विच ऑन हो जाएगा। रीस्टार्ट करने से क्या होता है कि हमारे मोबाइल फ़ोन के एंड्रॉइड सिस्टम में अगर कोई कमी होती है तो वो कमी जो है दूर हो जाती है। कमी क्या हो सकती है, देखिए मोबाइल फ़ोन हैंग करता है, स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम होती है, ऐसी बहुत सारी समस्याएं दूर हो जाती है फ़ोन को रीस्टार्ट करने से, ठीक है ना। एक बार फ़ोन को रीस्टार्ट जरूर कीजिए। इसके बाद दोस्तों, आपको करना क्या है कि आपको जो है ना अपने मोबाइल फ़ोन का जो स्पीकर होता है नीचे की साइड में, इसे आपको जो है ना हल्के हाथों से साफ़ कर लेना है। होता क्या है कि स्पीकर में जो है ना रेगुलर फ़ोन यूज़ करने से स्पीकर में थोड़ी बहुत जो है धूल मट्टी जमा हो जाती है, तो जिसके कारण स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम आती है। तो आपको हल्के हाथों से साफ़ करना है, ज़्यादा ताकत या प्रेशर नहीं लगाना है स्पीकर में, नहीं तो स्पीकर के अंदर के जो पार्टिकल्स हैं वो बिल्कुल डैमेज हो सकते हैं और आपका स्पीकर खराब हो सकता है, ठीक है। तो आपको हल्के हाथों से साफ़ करना है, इस बात का ध्यान रखना है। और दोस्तों, यहाँ पर जो आपको एक काम और करना है कि आपको है ना अपने मोबाइल फ़ोन का यहाँ पे सिस्टम एक बार चेक करना है कि वो अपडेटेड है या नहीं है। कई बार ऐसा होता है कि मोबाइल फ़ोन के सिस्टम का अपडेट आता है, हम उसे अपडेट नहीं करते हैं, तो हमारे मोबाइल फ़ोन का सिस्टम जो अपडेट ना होने की वजह से हमारे मोबाइल फ़ोन के एंड्रॉइड सिस्टम में कुछ कमियां आने लग जाती हैं। तो आपके मोबाइल फ़ोन का सिस्टम अपडेट है या नहीं है, आपको कैसे चेक करना है। इसके लिए आपको मोबाइल फ़ोन का इंटरनेट आपको पहले चालू करना है। इसके बाद मोबाइल फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। इसके अंदर आपको जो है ना नीचे की साइड ये ऑप्शन मिल जाएगा देखने को, सिस्टम अपडेट का, इसे टैप करना है। इसके अंदर अगर आपको कोई भी अपडेट का बटन या फिर डाउनलोड एंड इंस्टॉल लिखा हुआ दिखाई देता है तो उसे आपको टैप कर देना है। इससे आपके फ़ोन का जो सिस्टम है वो आपका अपडेटेड हो जाएगा और आपकी स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अब दोस्तों, इसके बाद आपको अगला प्रोसेस करना क्या है कि आपको अपने फ़ोन को रीसेट कर देना है। देखिए, रीसेट आपको तभी करना है अगर आपको ज़रूरत लगती है, तभी रीसेट करना है, अदरवाइज नहीं करना है, ठीक है। मोबाइल फ़ोन को रीसेट करने के लिए मोबाइल फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। इसके अंदर आपको सबसे नीचे सिस्टम पे टैप करना है। इसके अंदर आपको रीसेट ऑप्शन टैप करना है। इसके अंदर आपको इरेज ऑल डेटा फैक्ट्री रीसेट पे टैप करना है। आपका फ़ोन रीसेट हो जाएगा, आपके फ़ोन की स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। लेकिन आपको फ़ोन को है ना रीसेट करने से पहले 2 बातों का ध्यान रखना है। पहली बात आपको ये ध्यान रखनी है कि आपके फ़ोन में जितना भी डेटा है वो सारा डेटा आपको किसी दूसरे फ़ोन में ट्रांसफ़र कर देना है। और दूसरी बात ये ध्यान रखनी है कि आपके फ़ोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। तो ये 2 काम आपको पहले करने हैं, उसके बाद ही आपको अपने फ़ोन को रीसेट करना है। तो इस वीडियो में मैंने आपको जितने प्रोसेस बताए सारे यूज़ करने हैं तो आपकी स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अगर ये सारे प्रोसेस यूज़ करने के बाद भी आपके स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती है तो आपको करना क्या, आपके फ़ोन का जो सर्विस सेंटर होगा आपके एरिया के आसपास में, वहाँ आपको चले जाना है, ठीक है। ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि आपके मोबाइल फ़ोन के हार्डवेयर में अगर कोई दिक्कत होगी जिसकी वजह से ये स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम आ रही है तो आपको अपने मोबाइल फ़ोन के सर्विस सेंटर जाना पड़ेगा। क्योंकि मैंने आपको इस वीडियो में जितने प्रोसेस बताए हैं ये मोबाइल फ़ोन के सॉफ्टवेयर के जरिए बताए हैं। अगर मोबाइल फ़ोन की सॉफ्टवेयर की कमी की वजह से अगर आपके स्पीकर में साउंड की प्रॉब्लम आ रही है तो आपकी जो मेरे बताए हुए मेथड से आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, अदरवाइज आपको अपने मोबाइल फ़ोन के सर्विस सेंटर जाना पड़ेगा।